अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल एफएस ज्वेलरी डिज़ाइन। व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में आप देखेंगे बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही लाइट वेट के साथ इयररिंग्स डिज़ाइंस रेगुलर यूज़ के लिए। तो व्यूअर्स, वीडियो एंड तक ज़रूर देखें और अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियोस को लाइक करें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक करें ताकि आने वाली मज़ीद वीडियोस आप तक रेगुलर पहुंच सके। और व्यूअर्स, इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, इसमें आपके लिए बहुत ही खूबसूरत डिफरेंट स्टाइल में इयररिंग्स हैं। लॉन्ग इयररिंग्स हैं, राउंड शेप में हैं, झुमका डिजाइंस में हैं और लाइट वेट के साथ रेगुलर यूज़ के लिए। चेन स्टाइल में डबल स्टेप की झुमकी के साथ, डिफरेंट स्टाइल के लेकर्स के साथ। ये देखिए व्यूअर्स, खूबसूरत डिजाइन के साथ बहुत ही लाइट वेट में ये आपके लिए इयररिंग्स हैं। ये देखें व्यूअर्स, चेन स्टाइल्स में भी हैं, इसमें डिफरेंट कलर्स के लेकर्स हैं, इसमें मैट फिनिश है और इसके अलावा मशीनी कटिंग। और ये देखें चांद स्टाइल में भी हैं इसमें डिजाइंस, बहुत खूबसूरत बॉल स्टाइल के साथ। ये देखें व्यूअर्स, एक और डिज़ाइन बहुत ही खूबसूरत झुमका डिज़ाइन में चेन स्टाइल के साथ, लाइट वेट के साथ। तो व्यूअर्स, कमेंट में ज़रूर बताएं आपको वीडियो कैसी लगी। मज़ीद वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़।